एक बार एक किसान अपने खेत में हल चला रहा था। अचानक उसकी नजर मिट्टी के नीचे चमक रही किसी चीज पर पड़ी। उसने खोदा तो उसे एक चमचमाता सीप मिला। रात को जब उसने सीप खोला तो उसमें से एक सुनहरी चिड़िया निकल आई। वह चिड़िया रोज किसान के लिए एक छोटा सा सोने का सिक्का छोड़ देती। धीरे धीरे किसान समृद्ध होने लगा। लेकिन एक दिन खेत से निकला एक लोमड़ी उसके घर घुस आई और सारे सिक्के चुरा ले गई। किसान ने बहुत मेहनत कर लोमड़ी को पकड़ लिया और अपने सिक्के वापस पा लिए। चिड़िया बोली, धन दौलत टिकेगी तभी जब तुम सतर्क रहोगे। दिन से किसान ने निश्चय किया कि लालच नहीं, सतर्कता ही असली धन है।